Hello students, welcome to study with us. In COVID pandemic situation, I request you please wear mask and maintain social distance. Stay home, stay safe. Please watch the video to end. Student, today in this video are going to start a new poem of class 3rd in English Marigold book. The poem name is Bird Talk. What is poem name? Bird Talk. Okay. First of all, I will read the poem. After that, I will explain it and understand it. Okay? So, listen carefully. What is poem name? Bird Talk. So, let's start poem. Think, said the robin, think, said the joy. Think, said the robin, think, said the joy. Sitting in the garden, talking one day. Sitting in the garden, talking one day. Think about people the way they grow. Think about people the way they gray. They don't have feathers at all, you know. They don't have feathers at all, you know. They don't eat beetles. They don't eat beetles. They don't grow wings. They don't eat beetles. They don't grow wings. They don't like sitting on the wire and think. They don't like sitting on wires and think. Think, said the robin, think, said the joy. Think, said the robin, think, said the joy. Aren't people funny to be that way? Aren't people funny to be that way? So this poem written by Ellen Fisher. Ellen Fisher, a great poetess in American, okay? And he was also nature lover. So again I will reading poem, okay? Think, said the robin, think, said the joy. Sing, said the robin, think, said the joy. Sitting in the garden, talking one day. Talking about people, they way grow. Talking about people, the way grow. They don't have feathers at all, you know. They don't have feathers at all, you know. They don't eat beetles, they don't grow wings. They don't eat beetles, they don't grow wings. They don't like sitting on wire and sing. They don't like they don't like sitting on wire and think. Think, said the robin, think, said the joy. Think, said the robin, think, said the joy. Aren't people funny to be that way? Aren't people funny to be that way? Okay, now understand it, okay? So, what is telling about this poem? Okay, children. So, this was the recitation part, okay? Now we will understand this poem. Children, do you think that birds find people funny? Do you think that birds find people funny? हम जैसे हम जैसे बर्ड को देखकर फनी लगता है हमको जैसे बर्ड्स फनी लगता है क्या बर्ड्स को भी हमको देखकर फनी लगता है हम इंसान बर्ड्स को भी फनी लगते हैं हो सकता है ना ये भी हाँ हो ही सकता है जैसे कि there are so many things which bird have and we don't have okay for example yes they can fly okay bird can fly but we can't fly bird can fly but we cannot fly okay so there are so many things which are different this is bird's talk there are two birds okay so let's see in the poem there are how many birds there are two birds first one and second one okay how many birds one and two birds there are two birds so the blue bird what is which color this bird blue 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 bird
R is the blueboard one is Robin. What's name is Robin, and the blackboard one is Joy. What name is Joy? So blueboard one is Robin and blackboard name is Robin. They are also talking about peoples. Okay, so what is talking about people? Listen carefully. Okay, think said the Robin. Robin said think. Robin क्या कह रहा है? सोचो. think मतलब क्या होता है? think मतलब सोचना. ओके, think मतलब सोचना. said the Robin. Robin कहता है सोचो. and joy think said the joy. joy भी कहता है सोचो. दोनों बैठ के सोचते हैं. कहाँ बैठ के सोचते हैं? सिटिंग इन द गार्डन. सिटिंग मतलब बैठना. सिटिंग इन द गार्डन. गार्डन में बैठे हैं. टॉकिंग वन डे. एक दिन वो लोग गार्डन में बैठ के बात कर रहे हैं और सोच रहे हैं. क्या सोच रहे हैं? थिंक अबाउट पीपल. थिंक अबाउट पीपल. पीपल यानी कि लोगों. लोगों के बारे में सोच रहे हैं. थिंक यानी कि सोचना. ओके, थिंक अबाउट पीपल द वे दे ग्रो. और कैसे बड़े होते हैं लोग, कैसे बड़े होते हैं ये सोच रहे हैं. दे डोंट हैव फेदर्स एट ऑल यू नो. हम सब जानते हैं उनके पास फेदर नहीं है. किसके पास फेदर नहीं है? इंसान के पास फेदर नहीं है. फेदर मतलब क्या होता है? फेदर मतलब पंख. मतलब एक्चुअली पंख नहीं होता है. एक्चुअली में जो पक्षियों के जो हेयर्स होते हैं, जो पंख में जो हेयर्स लगा हुआ रहता है, इसको क्या कहते हैं इंग्लिश में? फेदर्स. ओके, तो उनके पक्षियों के पास फेदर्स होता है पर इंसान के पास फेदर्स नहीं होता है. दे डोंट ईट बीटल्स. और बीटल्स के मीनिंग क्या होता है? बीटल्स मीन्स कीड़े. जो कीड़े होते हैं ना, इंसेक्ट्स वगैरह. बीटल्स मतलब जो इंसेक्ट होते हैं, मतलब जो कीड़े होते हैं. कीड़े को इंग्लिश में क्या करते हैं? इंसेक्ट भी कह सकते हैं और इनको बीटल्स भी कहते हैं. दे डोंट ईट बीटल्स. ईट मतलब खाना. वो बीटल्स मतलब कीड़े को भी नहीं खाते हैं. दे डोंट ग्रो विंग्स. विंग्स मतलब एक्चुअली में विंग्स मतलब पंख होता है. फेदर्स मतलब पंख नहीं होता है. फेदर्स मतलब जो पंख में, जो पक्षियों के पंख में जो हेयर्स होते हैं उसको क्या कहेंगे? फेदर्स. और विंग्स मतलब पंख होता है. ओके, उनके पास पंख भी नहीं है. पंख भी उनका नहीं है. दे डोंट लाइक सिटिंग ऑन द वायर एंड थिंक. हाँ, पक्षियाँ कैसे मतलब रोड में कैसे वायर्स में बैठ जाते हैं. देखो यहाँ पे है, देखो ये वायर है ना. देखो पक्षी कैसे बैठे हैं. कितने पक्षी बैठे हैं? कितने वर्ड्स बैठे हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 वर्ड्स बैठे हैं. ओके, ओके. जो वो कहाँ पे बैठे हैं? वायर्स में बैठे हैं. तो क्या कहता है इसमें? दे डोंट लाइक सिटिंग ऑन वायर एंड थिंकिंग. ओके, तो क्या पक्षी के बोलते हैं, जो इंसान होते हैं उस वायर्स में भी नहीं बैठते हैं. ये सब उनको अजीब सा लगता है. और अगर हम जो करते हैं वो नहीं करते हैं, वो जो करते हैं हम नहीं करते हैं, इसलिए उनको क्या लगता है? अजीब लगता है. जैसे कि हमें भी पक्षी अजीब लगते हैं ना कभी कभार. वो इंसेक्ट को खाते हैं, फिर घर नहीं रहता है, झाड़ में रहते हैं, वायर्स में बैठते हैं. इसलिए हमें जैसा अजीब लगता है उन्हें भी हम अजीब लगते हैं. ओके, वो क्या कर रहे हैं? हमारे जैसा, उनके जैसा हम वायर्स में भी नहीं बैठते हैं. उसके बाद क्या है? थिंक सेड द रोबिन, थिंक सेड द जॉय. तो ये गाना गाते गाते वो लोग सोच रहे हैं. आरंट पीपल फनी टू बी दैट वाई. इसके वजह से लोग क्या लगते हैं? फनी लगते हैं. ओके, वो क्या कहना चाहते हैं? इसके वजह से लोग फनी लगते हैं. और ये जो पोयम है वो कौन लिखे हैं? एलिन फिशर. वो एक ग्रेट पोएटिस्ट है और वो अमेरिका के हैं. और वो नेचर लवर है. इसके लिए उनका बहुत सारा, मतलब हर स्टैंडर्ड में उनका एक सॉन्ग होता है, एक पोयम होता है हर स्टैंडर्ड में, फर्स्ट टू लेके 8 तक. ओके, और कुछ न्यू वर्ड्स दिया गया है इधर, तो न्यू वर्ड्स भी देख लेते हैं. क्या है ये? बीटल्स. बीटल्स मतलब क्या है? मैं बताया था बीटल्स मतलब क्या. बीटल्स मतलब कीड़े, इंसेक्ट जो होते हैं ना, उसे क्या कहते हैं? बीटल्स. ओके,
उसके बाद क्या है, सीटिंग। सीटिंग मतलब बैठना, और वायर्स मतलब दिखाया तो ये वायर से जो पक्षी 12 बर्ड्स बैठे हैं उसको क्या कहेंगे, वायर्स। हमारे घर में भी जो लगता है इलेक्ट्रिक के लिए, ओके, इसे वायर्स। और फनी मतलब क्या होता है, मजाकिया, जोकर, ओके। इसके बाद कुछ रीडिंग इस फोन में क्या लिखा है, नेम द टू बर्ड्स इन द पोयम। जो बर्ड्स है यहाँ पे, जो टू बर्ड्स हैं उनका नाम क्या क्या है। एक का नाम, जो ब्लू वन इज रोबिन एंड ब्लैक वन इज जॉय, ओके। उसके बाद क्या है, व्हाट आर दे व्हाट आर द थ्री थिंग्स दैट पीपल कांट डू। जो थ्री क्वेश्चन आंसर दिया गया है वो जो थ्री क्वेश्चन आंसर दिया गया है वो यहाँ पे फर्स्ट देख लीजिए क्या है। फर्स्ट, नेम द टू बर्ड्स इन द पोएम। तो फर्स्ट टू बर्ड का जो बर्ड दिए हैं, फर्स्ट बर्ड क्या क्या नाम था, एक का नाम है रोबिन एंड जॉय। द टू बर्ड इन द पोएम आर रोबिन एंड जॉय। सेकंड क्वेश्चन इज, व्हाट आर द थ्री थिंग्स दैट पीपल कैन डू। जो तीन तीन ऐसे चीज बताइए जो लोग नहीं कर सकते हैं, इंसान नहीं कर सकता है, क्या है वो। द पीपल कांट ग्रो विंग्स, उनका जो विंग्स होता है वो ग्रो नहीं होता है, मतलब विंग्स नहीं होता है। और ईट बेटल्स, मतलब वो इंसेक्ट को खाते नहीं है, कीड़े जो होते हैं इसको खाते नहीं है। और सीट ऑन द वायर, और वो वायर्स में भी नहीं बैठते, ओके। फिर और क्या होता है, थर्ड वन, व्हाट इज थर्ड क्वेश्चन, व्हाट डू बर्ड थिंक ऑफ पीपल। बर्ड्स पीपल के बारे में क्या सोचते हैं, बर्ड थिंक पीपल आर सो फनी। तो बर्ड्स पीपल के बारे में क्या सोचते हैं कि पीपल कितना फनी होते हैं, ओके। सो नेक्स्ट, व्हाट इज नेक्स्ट क्या है, टॉक टाइम। टॉक टाइम में क्या है, फर्स्ट वन इज, imagine what two elephant would say to each other about people. Let's them talk about. So first, what people look like. Second, what they eat, and how they walk. Okay, so जो जैसे कि अभी टू वर्ड्स बात कर रहे थे, टू वर्ड्स थिंकिंग अबाउट पीपल, वो लोगों के बारे में क्या सोच रहे थे, वो उसके हिसाब से अगर दो एलिफेंट्स अगर बात करें इंसान के बारे में तो क्या क्या बोल सकते हैं, 3 पॉइंट में दर्शा देखना है। फर्स्ट पॉइंट ये क्या है, व्हाट पीपल लुक लाइक। सेकंड पॉइंट क्या है, व्हाट दे ईट। एंड थर्ड पॉइंट क्या है, हाउ दे वॉक। सो लेट्स सी। So first word, what people look like. So first elephant, what is saying? Look at the. So first elephant said, look at the man's nose. So जो एलिफेंट्स होता है उनका नोज कितना लंबा होता है, और इंसान का नोज कितना छोटा है, ये देख के वो हंस सकते हैं, उसको उनको ये चीज़ उनको फनी लग सकता है इंसान का, ओके। तो सेकेंड एलिफेंट क्या कहेगा, सी हाउ स्मॉल इट इज़, वो कितना छोटा है ऐसे बोलेगा। फिर सेकेंड पॉइंट क्या है, व्हाट दे ईट। सो एलिफेंट्स क्या खाते हैं, फर्स्ट एलिफेंट क्या कहेगा, डू यू नो व्हाट दे ईट। तो सेकेंड एलिफेंट क्या है, आई डोंट नो, ईट स्ट्रेंजर दे डोंट ईट ग्रास एंड बेम्बू। तो ये क्या, एलिफेंट्स खाने में क्या खाते हैं, ग्रास खाते हैं और बम्बूस खाते हैं, ओके। सो फॉर पीपल्स डोंट ईट ग्रास एंड बम्बू, ओके। सो सेकेंड पॉइंट के थर्ड पॉइंट क्या है, हाउ दे वॉक। सो फर्स्ट एलिफेंट सेड, look how those men are walking, and is answering to second elephant, here they can't walk on four legs। इसमें क्या है कि जो हाथी होते हैं कितने पैर में चलते हैं, 4 लेग्स में, ओके। पर इंसान 2 लेग्स में ही चल सकते हैं ना, तो ये चीज़ उनको फनी लगता है, ओके। ये ऐसे ऐसे बात कर सकते हैं, ओके। सो लेट्स सी। So students, our class is completed today. We will meet again second class. Okay. Thank you. Have a good day.